إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه نفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وقال تعالى في كلامه المجيد يا ايها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين یقیناً سب طرح کی تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے درود اور سلام آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھائیوں جب رمضان کا مہینہ اب ہمارے پیچھے جب ہم دیکھتے ہیں جو سارے دن گزرے ہوئے ہیں اب یہاں ایک سوال ہم سب کے سامنے آج یہ ہے کہ رمضان کے مہینے سے ہم نے کیا پایا اور کیا چیز ہمیں آگے لے کر بڑھنا ہے اہم بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ رمضان کے مہینے میں بہت دیندار جذبے سے آگے بڑھتے ہیں لیکن جیسے رمضان کا مہینہ جاتا ہے ویسے ہی پوری طرح سے جیسے سوڈا واٹر کا پورا فز نکل آتا ہے اسی طرح پورے ڈاؤن ہو جاتے ہیں بہت سارے لوگ ہیں جو نماز میں پابندی کرنے لگتے ہیں جماعت سے نماز پڑھنے لگتے ہیں بہت سارے ایسے بھائی ہوتے ہیں جو تھوڑی تھوڑی داڑھی چھوڑ دیتے ہیں داڑھیاں آنے لگتی ہیں لیکن جیسے ہی عید آتی ہے ویسے ہی ہم دیکھتے ہیں کہ کئی ساری جو نیکیاں زندگی میں آئی تھیں رمضان کے مہینے میں وہ نیکیاں چلی جاتی ہیں اب جب وہ چلی جاتی ہے تو ہوتا یہ ہے کہ ایک انسان کی زندگی میں اور زیادہ خالی پن آتا ہے کیونکہ ایک نعمت کا ذائقہ چکھنے کے بعد ایک انسان چھوڑ دے تو اس کی تو بات ہی الگ ہے ایک ہوتا ہے کسی کو معلوم نہیں ہے کہ دینداری کیا ہے کسی کو معلوم نہیں ہے کہ سجدہ کرنے کے بعد کیا احساس دل میں آتا ہے لیکن ملنے کے بعد کوئی بولے کہ نہیں میں اس سے دور رہوں گا تو اس کے لیے کتنی بدبختی ہے تو میرے بھائیوں آئیے ہم اپنا محاسبہ کریں جائزہ لیں کہ ہم نے رمضان کے مہینے سے کیا پایا ہے اور کیا کھو دیا ہے اور کیا ہمیں آگے نہیں کھونا ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو عام طور پر مزاج ہے لوگوں میں کہ رمضان کی دینداری اور رمضان بعد دین کو چھوڑ دینا عید کا دن آتا ہے اور بہت سارے لوگ جو گھر میں ٹی وی وغیرہ بند کر کے فلمیں گانا بجانا بند رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ یہ سب شیطان کا کام ہے کہتے بھی ہیں اور اس کے بعد میں رمضان جانے کے بعد ہی وہ چیز شروع ہو جاتی ہے تو میرے بھائیوں ایک لفظ ہے جو قرآن و سنت میں ہمیں ملتا ہے جسے کہتے ہیں صالح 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 کون ہے صالح وہ شخص ہے جو حرام کام نہیں کرتا ہے فرض کام پورا کرتا ہے مطلب دیکھیے اعمال کی الگ الگ قسمیں ہیں ایک ہوتے ہیں فرائض جو کرنا لازم ہے ایک ہوتا ہے حرام جو کرنا منع ہے اب یہ دونوں کے درمیان میں فرض کے بعد میں ہوتے ہیں مستحب مستحب وہ اعمال ہے جو کریں گے تو ثواب ملے گا نہیں کریں گے تو کوئی گناہ نہیں ہے اور حرام سے قریب ہم دیکھتے ہیں ایک چیز ہے مکروہ جو نہیں کریں گے تو اجر ملے گا کر لیں تو کوئی گناہ نہیں ہے اور بالکل درمیان میں ہے مباح مباح کا مطلب ہے جائز مطلب کرے نہیں کرے کوئی فرق نہیں پڑتا اب ہوتا کیا ہے کہ ایک بھائی سے میری جیسے بات ہو رہی تھی وہ بول رہے بھائی میں سال بھر ٹوپی پہن کے کرتا پجامہ پہن کے نہیں گھوم سکتا تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بھائی صالح بننا ہے ہمیں صالح یعنی نیک اور نیک کے اندر کیا معاملہ ہے ہم دیکھتے ہیں کہ فرض پورا کرنا ہے اور حرام سے بچنا ہے اب جیسے مثال کے طور پہ نماز پڑھنا فرض ہے یہ کرنا ہے اب یہ کیا ہے صالح ایک انسان نہیں ہو سکتا اگر نماز نہیں پڑھے اسی طرح مردوں کے لیے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا لازم ہے ضروری ہے فرض اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جو سارے احکام جو قرآن میں ہے جو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیثوں میں حکم کے طور پر کہا
مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے سورہ حشر میں سورہ 59 آیت نمبر 7، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو نبی دیتے ہیں لے لو، جو چیز سے نبی روکتے ہیں رک جانا. تو ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزوں سے ہمیں روکا اس سے رکنا لازم ہے. مثال کے طور پر صحیح بخاری کی حدیث سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوف اللہ، داڑھی کو چھوڑو. اب یہ کیا ہے؟ حکم ہے. اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دے دے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اطیع اللہ واطیع رسول، اللہ کی فرما برداری کرو، رسول کی فرما برداری کرو. دیکھو میرے بھائی، کچھ چیزیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب کے طور پر کہا، ترغیب یعنی انکریجمنٹ کہ کرو کرو اچھا ہے، فرض نہیں کیا. مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لولا اشک لی امتی لامرتکم بالسباق عند کل صلاۃ، اگر مجھے ڈر نہیں ہوتا کہ بہت مشکل ہو جائے گا میری امت کے لیے تو میں تمہیں ہر نماز کے ٹائم پر مسواک کرنے کا حکم دیتا، میں ہر نماز کے ٹائم پر مسواک کرنے کا حکم دیتا. دے نہیں مطلب مسواک کرنا وضو کے ٹائم پر، یہ کیا فرض ہے؟ تو نہیں فرض نہیں، کرو اچھا ہے، نہیں کرو تو کوئی گناہ نہیں. یہ کیا ہے؟ ترغیب ہے. لیکن داڑھی کے لیے ایسا نہیں کہا کہ اگر مجھے ڈر نہیں ہوتا تو میں حکم دیتا، نہیں کہا، دے دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھنے کا حکم دے دیے ہمیں. تو یہ سنت ہے لیکن یہ واجب سنت ہے، مطلب ایک ایسی سنت ہے جو فرض کے درجے تک پہنچ رہی ہے، کمپلسری سنت ہے. دیکھیے سنت کے اندر کئی اعمال ہوتے ہیں، کچھ سنتیں ہوتی ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ مستحب ہے کہ کرو تو اچھا ہے، مسواک جیسے مثال کے طور پہ، نہیں کرو تو کوئی گناہ نہیں ہے وضو کے ٹائم پر. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ سنتیں ہوتی ہیں جو واجب درجے کی سنت ہوتی ہے، فرض درجے کی سنت ہوتی ہے. تو میرے بھائیوں، آپ کو میں کیا ابھار رہا ہوں کہ اپنے آپ کو صالح بنا لو. دیکھیے کم سے کم فرائض پورے کر لو، مستحب اعمال نیک اعمال کر کے اور اللہ کے قریب آنا، کم سے کم فرض پورا کرو، کم سے کم حرام سے بچو. کیونکہ آپ کو پتا ہے جو شخص صالح ہو جاتا ہے اس کا بہت فائدہ ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں، اتحیات جو پڑھتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ وہ سلام والا عباد اللہ صالحین، کہ اللہ کے صالح بندوں پر سلامتی ہو. سارے کے سارے مسلمان جو ہیں نا دنیا بھر میں جب بھی نماز پڑھتے ہیں تشہد میں بیٹھتے ہیں تو وہ سلام والا عباد اللہ صالحین جو کہتے ہیں نا کہ اللہ کے جتنے صالح بندے ہیں ان کے اوپر سلامتی ہو، تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں نماز کی حالت میں، سب سے اچھی حالت میں. دنیا کے سارے مسلمان صالح لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں، تو جو صالح ہوتے ہیں نا ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا اور آخرت دونوں کا خیر کا انتظام کیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ خضر علیہ السلام کی جو کہانی دی ہوئی ہے سورہ کہف میں، اس کے اندر کیا آتا ہے کہ خضر علیہ السلام جو تیسرا واقعہ ہے وہ دو یتیموں کی دیوار کو جو بناتے ہیں، تو بنانے کے بعد انہوں نے کیا کہا جب ان سے پوچھا گیا؟ انہوں نے کہا کان ابوہما صالح، ان دونوں کے ابا نیک تھے، صالح تھے. تو وہ دو یتیموں کے جو ابا تھے وہ نیک تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کا انتظام کیا. کیوں انتظام کیا؟ کیونکہ ان کے ابا نیک تھے. تو ایک شخص کے نیک ہونے کی وجہ سے اس کی تو حفاظت ہوتی ہی ہے، لیکن جن جن کی حفاظت کرنے کی ذمہ داری اس پر ہے ان کی حفاظت بھی ہوتی ہے. تو میرے بھائیوں دیکھو، کرتا پاجامہ پہن کر گھومنا یہ فرض نہیں، ہاں سطر کور کرنا، سطر ڈھانپنا کہ بھائی آپ کی جو سطر ہے وہ دکھنا نہیں چاہیے، وہ لازم ہے. تو آپ فرض کرو، اگر آپ پہنتے ہو الحمدللہ. اسی طرح ٹوپی پہننا یہ فرض اعمال میں سے نہیں ہے، آپ پہنو اچھی چیز ہے الحمدللہ، لیکن یہ فرض میں سے نہیں ہے. آپ کے لیے کیا بات ہے؟ آپ کو کم سے کم فرض پورے کرنے ہیں اور کم سے کم حرام سے بچنا ہے، منیمم صالح بننا ہے. اور رمضان کا مقصد کیا تھا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوا سیکھ لو. تو میرے بھائیوں اگر چھوڑنا ہے کوئی چیز میں تو کوئی ایسا عمل ہے جو مستحب ہے، ریکمینڈیڈ ہے، مطلب اس کرو تو اجر ملتا ہے، نہیں کرو تو کوئی گناہ نہیں ہے، ویسے اعمال کچھ کم ہو جائیں تو کوئی نقصان نہیں. جیسے مثال کے طور پہ بھی کوئی بولے رات سال بھر تراویح پڑھتے ہو کیا؟ تو نہیں، سال بھر تو ہم لوگ قیام اللیل کرنا اچھی چیز ہے الحمدللہ، رات میں کوئی قیام اللیل کرے لیکن نہیں کرتے ہیں. تو کوئی نیک کام ایسا ہو جو زیادہ کرے تو اجر مل رہا ہے، تو یہ کیا ہے معاملہ؟ وہ اگر کم ہو جائے تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن گناہ میں مت پڑنا، گناہ کا راستہ فلڈ گیٹ مت کھول دینا. بس ابھی ہم لوگ آزاد ہوئے ہیں، ابھی ہم لوگ رمضان کے قیدی تھے سب لوگ، ابھی ہماری رمضان ختم ہو گئی، اب ہم لوگ آزاد ہوئے، اب شیطان پورا باہر نکلا ہے. ارے شیطان کو کیوں قید کیا تھا اللہ نے؟ شیطان کو کیوں قید کیا تھا؟ اس لیے قید کیا تھا تاکہ لوگ تربیت پائیں، صحیح راستے پر آئیں. میرے بھائیوں رمضان کا مہینہ ملا پھر بھی اگر نہیں سدھرا ایک انسان تو کیا ہونے والا ہے؟ آپ کو پتا ہے نا حدیث مسند احمد کی صحیح حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ چڑھتے ہوئے انہوں نے آمین کہا تین بار. تو صحابہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کبھی آج تک ایسا نہیں کیا تھا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا
कि जिब्रील आए और उन्होंने दुआ की और मैंने उस दुआ पे आमीन कहा। और वो तीन दुआओं में से एक दुआ ये थी कि बदबख्ती है उस शख्स के लिए जो रमजान के महीने को पा ले और फिर भी मगफिरत ना पाए। तो मेरे भाइयों, अपने आप को मेंटली रेडी करो कि नहीं, मैं सालेह बनकर जिंदगी गुजारूंगा, फराइज पूरे करूंगा कम से कम, और नवाफिल कर सकें कीजिए और अल्लाह के करीब आएंगे, लेकिन फराइज तो पूरा करना है, हराम से तो बचना है इंशाल्लाह। ये हद है, ये बाउंड्री है। देखो, बाउंड्री के पार जाएंगे ना, जो अल्लाह ताला ने हद बनाई वो बाउंड्री से आगे बढ़ेंगे तो क्या होगा, तो हमारी बर्बादी। वो हमारी हिफाजत की बाउंड्री है कि भाई ये हलाल का जो दायरा है ना, ये हमारी हिफाजत के लिए, ये दायरे के बाहर हमारे लिए बर्बादी है। अल्लाह ताला हमारा खैर खा है, अल्लाह ताला हमें परेशान नहीं करना चाहता है, अल्लाह ताला हमें मुश्किलों में नहीं डालना चाहता है। कुरान में क्या आता है, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी चाहता है। तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए ये मुकर्रर किया और हम सबको ये चीज पूरा करना चाहिए। तो अपने आप को मेंटली रेडी करें मेरे भाइयों कि नीकियों को छोड़ेंगे नहीं, जो अच्छी नीकियां जिंदगी में आ गई। जैसे लोग क्या करते हैं, रमजान निकली, कुरान को अच्छे से पैक करते हैं, पैक करके बिल्कुल ऊपर रख देते हैं। कुरान से ताल्लुक जोड़े रखना ये लाजिम है। कब के लिए लाजिम है, साल भर के लिए लाजिम है। कुरान ऐसी चीज नहीं जो रमजान की किताब है, रमजान में ज्यादा पढ़ो बात सही है, लेकिन नहीं पढ़ो बिल्कुल जिंदगी भर, साल भर नहीं पढ़ रहे, एक हर्फ नहीं पढ़ते हैं लोग, रमजान रमजान पढ़ते हैं, क्या ये सही है? तो हमने अल्लाह ताला की जो किताब है क्यों आई है, ये हमारी हिदायत के लिए आई है। और मेरे भाई सही बात तो क्या थी, आपको मैं बता दूं, सही बात तो ये थी जो रमजान के महीने में जो लोग कुरान पढ़ते भी हैं, 99% लोग कुरान बगैर तर्जुमे के पढ़ते हैं, डायरेक्ट जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, खत्म करें कैसे भी। लेकिन सही बात तो ये थी कि कुरान अल्लाह ताला ने क्यों भेजा है, समझने के लिए भेजा है, अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए भेजा है, नसीहत के लिए भेजा है, इंसान के दिल को हिलाने के लिए भेजा है, उसके ईमान को बढ़ाने के लिए भेजा है। तो मेरे भाइयों, तिलावत जब बगैर समझे करते हैं तो अजब तो मिलता है, लेकिन हिदायत तब मिलती है जब समझने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हमें अरबिक जुबान जब नहीं समझ में आती है इंडिया के आमतौर पर लोगों को, तो हमारे लिए जरूरी है कि हम तर्जुमे के साथ पढ़ें, अगर अरबी नहीं आती है तो समझने की कोशिश करें। क्यों? क्योंकि अगर हिदायत कैसे मिलेगी, पैगाम समझे ही नहीं, जिंदगी भर अकीदत बंदी के साथ पढ़ते रहे लेकिन समझने की कोशिश नहीं की, तो क्या होगा यहाँ पर। तो मेरे भाइयों, सही बात तो यह है ना, अगर तर्जुमे के साथ पढ़ते तो कुछ कम पारे पड़े आते। लोग क्या बोलते हैं, बोलते भाई तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे तो उतने पारे खत्म नहीं होंगे। बात तो सही है कि अगर 20 पारे किसी ने पढ़ा तो 10 पढ़ पाएगा, या 30 पढ़ा तो 15 पढ़ पाएगा, लेकिन होगा क्या, वो 15 पारे जो तर्जुमे के साथ पढ़ा उसके दिल पर कोई ना कोई आयत तो असर करेगी। वो शख्स जो तर्जुमे के साथ पढ़ा, उस पैगाम को महसूस करके पढ़ा, हो सकता है साल भर पढ़ेगा वो, अभी वो पैक करके नहीं रख देगा क्योंकि उसके दिल में जगह बन जाएगी इस कलाम के लिए, अल्लाह के कलाम के लिए। वो पैक करके रख ही नहीं सकता क्योंकि जैसे पानी के बगैर मछली तड़पेगी, हिदायत की जो जरिया है अल्लाह ताला ने हिदायत की जो किताब भेजी, अगर वो नहीं मिलती है तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, मन अअरदा अन ज़िक्री, जो मेरे जिक्र से, मेरे पैगाम से दूर रहता है, मेरी याद से दूर रहता है, फ़इन्नहु मईशतुन दंका, उसके लिए तंग जिंदगी, वो तंग हो जाती है जिंदगी। तो मेरे भाइयों, अगर आप नहीं कर पाए रमजान के महीने में, चलो अभी इरादा करो इंशाल्लाह कि हम अल्लाह के कलाम को समझने की कोशिश करेंगे, वक्त थोड़ा डालेंगे, उसके लिए वक्त मुस्तकिल निकालना है। अरे भाई, 24 घंटे अल्लाह ताला ने दिया है, थोड़ा वक्त नहीं निकाल सकते अल्लाह के कलाम को पढ़ने के लिए, थोड़ा वक्त नहीं निकाल सकते अल्लाह के सामने सजदा करने के लिए, अपने आप को छोटा बनाने के लिए, अपने गुरूर को तोड़ने के लिए, क्या हम थोड़ा वक्त नहीं निकाल सकते 24 घंटे में से? खाने पीने के लिए सब चीज के लिए वक्त है, सुने आराम के लिए वक्त है, ये वही चीज है। अरे भाई, सांस लेने के लिए कोई तो नहीं बोलता ना, मैं देखूंगा सांस लूंगा कि नहीं, ये सांस है तुम्हारी, तुम्हें तो चाहिए ही चाहिए। तो हमारा ईमान है, ईमान की हिफाजत के लिए हमें नमाज चाहिए, हमें कुरान चाहिए, अल्लाह का कलाम है ये। तो मेरे भाइयों, रमजान बाद ये नेकियों को कम नहीं होने देना है, रमजान गई नेकियां गई ऐसे नहीं होना चाहिए। हमें क्या करना है, रमजान के उस जज्बे को सीख करके जिंदगी भर कंटिन्यू करना है। आपने सुना है कि रमजान के महीने में लोग जहन्नम की आग से आजाद होते हैं, आजाद होते हैं लोग। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है, इन्ना लिल्लाहि उतका मिन्नार, अल्लाह के लिए आजाद किए जाते हैं जहन्नम की आग से। वज़ालिका फी कुल्ली लैला, ये रोज रात रात होता है। तो लोग जहन्नम की आग से आजाद होते हैं, लेकिन क्या कभी ये सोचा है कि जो जहन्नम की आग से आजाद होते हैं वो कैसे रास्ते पर चलते हैं? क्या ऐसा होता है कि रमजान में जन्नत की तरफ और फिर रमजान गई फिर से जहन्नम की तरफ रास्ता? ये आजाद हुए भाई, जो आजाद हुए वो कौन लोग हैं, मतलब उन्होंने जिंदगी का रास्ता ही बदल दिया। तो मेरे भाइयों, जिंदगी में कभी ना कभी एक शुरुआत होती है, एक इंसान कभी ना कभी एक फैसला लेता है और एक चेंज होता है, तो वो कभी भी हो सकता है। कितने सारे लोग 60 साल की उम्र होने के बाद अल्लाह ताला उनके दिल को हिदायत के लिए खोल देता है।
कितने सारे लोग बूढ़े होने के बाद और गुनाहों में इंटरेस्ट हो जाते हैं, लेकिन कितने सारे लोग होते हैं जो कोई एक वक्त होता है जब वो हिदायत अल्लाह ताला उनके दिल को खोल देता है। अब ये मत कहिए कि हाँ मैं भी 60 साल का हो जाऊंगा फिर नहीं बदलूंगा, क्योंकि कई लोगों को शैतान यही कहता है तुम तो जवान हो अभी, अभी तो गुनाह करो, अभी तो ख्वाहिशात को पूरा करो, बाद में बूढ़े होकर इबादत करना, अल्लाह अल्लाह करने का वक्त आएगा बाद में। तो आपको एक बात बता देता हूँ और अभी ये बात मैं बोल सकता हूँ, क्या आपको पता है हदीस सूरतुल कद्र आपने पढ़ी है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, उस सूरा में एक बात दी गई है, जरा गौर करिए, वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, लैलतुल कद्र खैरुन मिन अल्फ शहर, तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, उस रात में फरिश्ते नाजिल होते हैं लैलतुल कद्र में, और अर्रूह जिब्रील नाजिल होते हैं अपने रब के हुक्म से सारे फैसले लेकर नाजिल होते हैं। ये फैसले क्या है पता है आपको, मुस्तदरक हाकिम की सही हदीस है, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया, इन्नक लतरा रजुलन यमशी फिल अस्वाक, तुम एक आदमी को देखते हो कि बाजार में चल रहा है, वक़द वक़ा इस्मुहु फिल मौता, लेकिन उसका नाम मुर्दों की लिस्ट में आ चुका है, उसका नाम मुर्दों की लिस्ट में आ चुका है। फिर उन्होंने कुरान की आयत पढ़ी, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल मुबारक, हमने इस कुरान को एक बाबरकत रात में भेजा, फीहा युफ़रक़ु मिन कुल्ली अम्रिन हकीम, उस रात में सारे हिकमत के फैसले वाज़े किए जाते हैं। तो उन्होंने फिर फरमाया, यानी लैलतुल क़द्र, वो रात लैलतुल क़द्र है, फी तिल्क लैला, उस रात में युफ़रक़ु अम्रुद दुनिया इला मिस्लिहा मिन क़ाबिलिन, उस रात में दुनिया के आने वाले साल में क्या होने वाला है वो फैसले वाज़े किए जाते हैं। तो जो लैलतुल क़द्र थी, लैलतुल क़द्र, वो लैलतुल क़द्र में जो फैसले नाजिल होते हैं उसके अंदर ये भी नाजिल हो चुका है कि आने वाले साल में कौन कौन इस दुनिया से जाने वाला है। अब हमारे साथ में कोई भाई बैठा हुआ है आज, या हो सकता है हम किसी को देख रहे हैं बाजार में चल रहा है, कुछ नॉर्मल दिख रहा है, कुछ गड़बड़ नहीं दिख रही, लेकिन उसका नाम मुर्दों की लिस्ट में है। जो लिस्ट आ चुकी है लैलतुल क़द्र में, पिछले साल भी आई थी, उसके पिछले साल भी आई थी, जिनका नाम पिछले साल की लिस्ट में था वो लोग गए। हमारे साथ कई लोग थे जो पिछले साल की रमजान में थे और इस साल की रमजान में नहीं थे, वो लोग गए अल्लाह के पास वापस, उनका इम्तिहान खत्म हो गया, अभी उनका रिजल्ट शुरू हो गया है, कब्र में पहुंचे ना वहीं से रिजल्ट स्टार्ट हो जाता है। मेरे भाइयों समझने की बात क्या है कि अभी भी लिस्ट आ गई है, हो सकता है आपका नाम है उसमें, हो सकता है मेरा नाम है उसमें, हमें क्या पता है, अब कोई ना कोई लिस्ट में तो आने ही वाला है नाम, कभी ना कभी किसी ना किसी साल की लिस्ट में तो नाम आएगा, हो सकता है यही लिस्ट में आ गया है। अब ये सोच के अपने दिल को बहलाएगा कोई इंसान, नहीं नहीं बहुत टाइम बाकी है, ये कहाँ चीज समझदारी है कि बहुत टाइम बाकी है, किसने आपको बोला, एक्सपायरी डेट लिखी है कि भाई मैं फला तारीख को मरने वाला हूँ, अगर लिखी होती तो कोई प्लानिंग कर लेता, लेकिन लिखी हुई तो नहीं हमारी एक्सपायरी डेट, जैसे बॉटल पर लिखी होती है ना कि ये प्रोडक्ट की एक्सपायरी डेट फला तारीख है, प्रोडक्ट पर होता है ना कुछ सेल के प्रोडक्ट्स पर, तो हमारी कोई एक्सपायरी डेट तो फिक्स नहीं है। तो ये अपने आप को दिल बहला के फायदा क्या है, किसे धोखा दे रहे हैं भाई, अल्लाह को तो धोखा नहीं दे सकते, अपने आप को ही धोखा दे रहे हैं, तो अपने आप को धोखा मत दो मेरे भाई। रमजान में नेकी के रास्ते पर कदम आगे बढ़े थे, उसको आगे और बढ़ने दो, वो रास्ते पर अभी और आगे चलो इंशाल्लाह, वो रास्ते से अभी यू टर्न नहीं मारना कि अभी रमजान गए बस यहां तक आया अभी मैं रिवर्स मार रहा हूं, ऐसे नहीं होना चाहिए मेरे भाइयों, ये तो हमारा ही नुकसान है। तो आप सबको भागता हूं कि अल्लाह ताला ने कामयाबी का रास्ता खुला रखा है, कौन चलना चाहता है उसके लिए है, इंसान ही है बेवकूफ, ख्वाहिशात की पूरी करने वाले, बस लज्जतों को पूरा करना उनको समझ में आता है, और इसी वजह से इंसान क्या करते हैं अपने आप को बर्बाद कर देते हैं। मेरे भाइयों ये बर्बाद करने वाले इंसानों में हमें नहीं बनना चाहिए, समझदारी यही बात है कि अल्लाह ताला ने समझने की अगर तौफीक दी है, अगर ये जो बातें कुरान और हदीस की आपके सामने रखी जा रही है आपके दिल तक पहुंच रही है ना, तो याद रखो मेरे भाई ये जो दिल का मामला है ना बहुत अलग होता है। ये जो दिल का मामला है कैसा होता है आपको मालूम है, दिल को कभी कभी एहसास वहां तक पहुंचते हैं, और एक वक्त आता है अगर एक इंसान एहसास आया दिल में और फिर भी बोला नहीं सुनता, नहीं सुनूंगा, नहीं देखूंगा, नहीं सोचूंगा, तो एक वक्त आता है जब उसे सुनाई भी नहीं देता है, दिखाई भी नहीं देता है, सोच भी नहीं सकता वो, मतलब एक वक्त आता है जब उसके दिल पे मुहर लग जाती है, उसको कान होते हैं सुना, कानों में आवाज टकराती है, कान में आवाज तो जा रही है लेकिन कुछ सुनाई नहीं देता है उसको, वो बहरा हो चुका होता है हक बात से, आंखों को दिखाई दे रहा है कि हाँ मेरी जिंदगी तो टेम्पररी है भाई, सब मेरे आसपास लोग निकलते जाते हैं, कोई ऐसा नहीं है जो 1,00,000 साल से जिंदा है, 1,000 साल से जिंदा है, सब लोग थोड़ी जिंदगी जीते हैं निकल जाते हैं, कहाँ जाते हैं वापस, जिसने बनाया उसी के पास वापस जाएंगे, जिसने पहली बार बनाया वो उसके लिए फिर से बनाना तो कोई मुश्किल काम नहीं है, दिखाई तो दे रहा है ना आसपास,
बीमार पड़ जाते हैं हम लोग, क्या दिखाई दिया कि हमारी हैसियत क्या है? जलजले वगैरह आते हैं, आफतें आती हैं, तूफान आते हैं, क्या है हमारी हैसियत क्या है? तो समझना क्या है मेरे भाई, ये सब देख के भी नहीं दिखाई देगा, होगा ऐसा नहीं कि नहीं होगा, लोगों का इंतकाल नहीं होना बंद हो गया ऐसा नहीं है, होगा आसपास लोगों का इंतकाल हुआ, लेकिन देख के भी आदमी नहीं दिखेगा, सुन के भी नहीं सुनेगा, आंखों में अकल में बात आएगी फिर भी सोचेगा नहीं। ये क्या मामला है? सुम्मु बुकमुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन, कि बूंदे बहरे अंधे वापस नहीं आने वाले ये लोग। तो मेरे भाई ऐसा हमारे साथ तो ना हो जाए, क्योंकि अल्लाह ने सिस्टम ही ऐसा रखा, जो चीज़ को एक इंसान ठुकराता है ना तो फिर वो चीज़ उसके पास वापस जाती भी नहीं है, ठुकराया ठुकराया ठुकराया, नहीं सुना नहीं सुना नहीं सुना, फिर सुनाई नहीं दिया उसको। ऐसा तो ना हो जाए ना, अगर आपको अल्लाह ताला ने एहसास रखा है दिल में, मेरे भाई अगर दिल में फील हो रहा है ना, वो अल्लाह की नेमत है, उस नेमत को ज़ाया नहीं करना, उस नेमत को वेस्ट नहीं करना, वो चीज़ को जाने मत देना। तो मेरे भाइयों एक तरतीब है हम सब के लिए कि अमल में आगे बढ़ो, अमल में आगे बढ़ो। इंशाल्लाह रमदान था तरबियत के लिए, ट्रेनिंग के बाद क्या होता है कि भाई फायर ब्रिगेड है, फायर ब्रिगेड के अंदर पता है आपको ऐसे लोग होते हैं जो फायर आग बुझाने के ट्रेनिंग होती है, तो वो ट्रेनिंग के अंदर उनको नकली आग दी जाती है, ट्रेनिंग के दौरान असली आग में नहीं भेजा जाता, नकली आग होती है, नकली आग को बुझाते हैं, नकली आग को बुझा करके कॉन्फिडेंस आ जाता है, फिर असली आग में भेजा जाता है। अब हम देखते हैं कि हमारे लिए अल्लाह ताला ने क्या इंतजाम किया था कि हमारा दुश्मन है, एक बहुत बड़ा दुश्मन है शैतान, उसको कैद कर दिया रमजान में, उसको कैद किया, जन्नत के दरवाजे खोल दिए अल्लाह ने और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए रमजान के महीने में। क्यों? ताकि तू ए इंसान अब आगे बढ़, ट्रेनिंग हो गई, अब तुम्हारा दुश्मन आज़ाद होने वाला है। अब हमारा दुश्मन शैतान जैसे आज़ाद होता है वैसे ये लोग दौड़ दौड़ के उसके रास्ते में वापस जाते हैं। अरे भाई तरबियत के बाद ट्रेनिंग के बाद तो और आगे बढ़ना चाहिए कि भाई मुझे ये रास्ता मिला, मुझे इतना कदम मैंने ले लिया रमजान में, मेरा रास्ता बदला, अब मैं आगे बढ़ूंगा। आपको पता है मेरे भाई कितने सारे लोग हैं जो जिनकी कहानियों में बात होती है, बोलते हैं फला रमजान में मेरा मेरे ऊपर ये असर आया, वहां से मेरी जिंदगी बदल गई। अब वो इंसान बदबख्त इंसान जो रमजान में नेकी करे बाद में यू टर्न मार के जहन्नम के रास्ते पर जाए, किसका नुकसान कर रहा है? खुद का ही तो नुकसान कर रहा है। अल्लाह ताला के एहसान तो साल भर है हमारे ऊपर, अल्लाह ताला के एहसान तो सिर्फ रमजान में थे ऐसा नहीं है, अल्लाह तो हमारा साल भर का रब है, अल्लाह ताला ने जिंदगी हमें दी है, अल्लाह ताला ने इतनी सारे एहसान दिए। और मेरे भाई जरा गौर करो कि किससे बगावत कर रहे हैं, बगावत कर रहे हैं तो जरा एक बार गौर तो करो कौन है वो जिसके सामने बगावत कर रहे हैं, जिसके खिलाफ बगावत कर रहे हैं वो कौन है? आपको पता है अल्लाह ताला वो है, अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह हिज्र में सूरह 15 आयत नंबर 99, नबी इबादी मेरे बंदों को बताओ, अन्नी मेरे बारे में, अनल गफूर रहीम कि मैं माफ करने वाला रहम करने वाला, वो अन्न अजाबी और मेरा अजाब अजाबुल अलीम दर्दनाक अजाब है। तो अल्लाह ताला कौन है? माफ करने वाला भी है, इंसाफ करने वाला भी है। अल्लाह ताला के यहाँ कोई शॉर्टकट नहीं चलने वाला, कोई सेटिंग नहीं चलने वाली, अल्लाह ताला के यहाँ क्या चलने वाला है मेरे भाई? इंसाफ चलने वाला है। जो माफ होने लायक है अल्लाह उसे जरूर माफ करेगा, लेकिन जो माफ होने लायक नहीं है तो अल्लाह की सजा भी बहुत बड़ी है। फिर क्या समझता है कि इंसान, अल्लाह हर वक्त देख रहा है, अल्लाह ताला हर वक्त हर लम्हा देख रहा है, जो दिल में ख्याल आ रहे हैं ना हमारे, अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो मैं तुम्हारे ख्यालों को भी जानता हूँ, हमारे ख्यालों को भी अल्लाह ताला जानता है। तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या रखा है कि भाई हम अगर सही रास्ते पर चलेंगे तो फायदा हमारा है। वो फमनी तदा वली नफसी, जो हिदायत इख्तियार करता है उसकी खुद के लिए करता है, वो मन दौला फैनमा युद्लु अलैहा, जो गुमराह हो गया उसकी गुमराही उसके खुद के लिए। तो मेरे भाइयों ये जिंदगी का फैसला है, चेंज कर लो, चेंज कर लो। ये मत सोचो अरे मैं कहाँ नेक बनूंगा, मेरे ऊपर दाढ़ी कैसी लगेगी, ये मत सोचो, क्योंकि हुक्म है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अब वो मत सोचो, अब ये सोचो कि मैं आगे बढ़ूं। क्यों? क्योंकि होता क्या है ना, एक इंसान जिंदगी भर दुआ करता है अल्लाह ये दे दे, अल्लाह ये दे दे, ये दे दे, और फिर एक दिन जिंदगी खत्म हो जाती है और आगे की जिंदगी के लिए कुछ दुआ ही नहीं की उसने, कुछ मांगा ही नहीं है उसने, कुछ तैयारी ही नहीं की है, तो क्या होता है वो सब के सब बर्बाद हो जाता है। भाई जिस चीज की इतनी मेहनत कर रहा है, मिसाल के तौर पे इतना मांगा अल्लाह से, ये चीज मांगा दुनिया, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि इंसानों में ऐसे भी लोग होते हैं जो कहते हैं रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना, कि अल्लाह हमें दुनिया का खैर दे दे, उनके लिए आखिरत में कुछ हिस्सा नहीं। लेकिन सही तरीका क्या है? रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, के ऐ हमारे रब हमें दुनिया में खैर दे दे, आखिरत में खैर दे दे और जहन्नम की आग से बचा ले। तो सही बात तो यही है, अल्लाह से दुआ है
اللہ ہم سب کو زندگی کے صحیح فیصلہ کر کے, اللہ تعالی ہم سب کو استقامت کے ساتھ, استقامت جم کر کے نیک راستے پر جم کے اللہ تعالی ہم سب کو آگے بڑھ کے اس نیک راستے پر ہی خاتمہ پانے کی ہمیں توفیق دے. اللہ تعالی سے دعا ہے اللہ ہم سب کو اس صحیح راستے پر چلنے اور اللہ تعالی سے اپنے گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرنے کی اللہ ہمیں توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب واستغفروه انه هو الغفور الرحیم.